Hello students, how are you? I hope that all of you are well and good. Today in this new video, I am going to discuss with you about notice writing. This is for both class 11th and class 12th. Okay, and one example from the exam 2020. I will take one example from the 2020 question paper. So student, let's start the notice writing. Ki, as you know that notice is an information. It is being delivered to a large number of people from an institution. And if we talk about the board exam, so it is asked about a school, about an incident, about a function, or about the loss and fine. So in different on different issues it is being asked, but we will discuss the last year question paper notice. So as you know that it is information given to a number of people in an organization. Okay, so first what would you do? So firstly, we will make a box. Okay student, so we will make a box, and in this box firstly we will write the name of the school, okay, in capital letters, hai na? So school name in capital letters like that, Evergreen Senior Secondary School. Evergreen Evergreen Senior Secondary School. Senior Secondary School. So it must be come in the center of the notice. Okay. Here I am writing the name of the school. It does not mean ki you will write the same school name in your exam. It is only for sample. Okay. It is in the center at the top in the capital letter. Okay. So now you have understood, I think. Now after this, you write the notice. Notice is also be written in capital letter. Capital letter notice. Okay. So after the notice, you have to write the date. So I will tell you the two kind of writing the date. Date as of today, it is 13th, August 13th. Okay, here you can write, here one line gap, okay. Or then one line gap here also. Here you will write ki 13th August 2020. As per the date of the exam, board exam, okay, your exam, you have to write the same date on which the exam is being taking place. So here, because I am writing today this notice 13th August 2020, you can write this way. You can also write it is like August 13, 2020, you can write this way also. But you cannot write the date like this 13, 8, 2020. Ye galat hai. This is wrong. Aapko 13, 8, 2020, ye galat hai. Okay, so please don't mention this kind of thing. You have to write this way. So now, after this, you have
have to write heading. Heading means subject. Here one line gap. I have written, yeah, this line is for one line gap for, okay. Here heading. Heading means subject. Subject of the notice. Subject, after writing the subject, then the body of the letter. Okay, body of the letter means ki here, one after giving one line gap, the body of the letter should be written. Body of the letter. Of the body of the notice. Body of the notice. Jo bhi notice, any content part hoga, that means the content. Okay, jo bhi content hoga, aapko wo mention karna padega here. You have to mention the content. Okay, students, or then name of the issuing authority. Name of the issuing authority. You should write the name of the issuing authority. Here, name of the issuing authority. तो जो इश्यू करने वाली जो अथॉरिटी है, मेनली जो कौन नोटिस इश्यू कर रहा है, तो उसका नेम यहां पर आएगा. द पर्सन हु इज इश्यूइंग द नोटिस, उसका नाम आएगा. और डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन मींस कि उसका पद, यानी कि जैसे कि कोई कैप्टन है, कोई क्लास टीचर है, कोई प्रिंसिपल सर है ना, जो भी या स्कूल कैप्टन है, हेड बॉय है, हेड गर्ल है, तो उनका नाम आता है, डेजिग्नेशन कहते हैं उसे, पद मतलब. ठीक है, और देन यू हैव टू क्लोज द नोटिस. तो आपको ये क्लोज करना पड़ेगा नोटिस को. देन आफ्टर दिस यू हैव टू क्लोज द नोटिस. ये बॉक्स में आता है. तो आई थिंक यू आर अंडरस्टैंडिंग. और यहां पर नेम और यहां पर डेजिग्नेशन जो भी वो. और नोटिस में कौन कौन सी बातें आती हैं? नोटिस में जो ये जो बॉडी है कि व्हाट वेन, यहां पर जो बॉडी में क्या आती है, व्हाट, कि क्या नोटिस क्या है, किसके बारे में है ना. और कोई अगर इनसे कोई इवेंट हो रही है तो वेन है ना, वेन कि कब हो रही है वो, उसके टाइम और डेट क्या है, टाइम और डेट क्या है, ये मेंशन करना पड़ेगा. और वेयर, कहां हो रही है, वेयर जो वेन्यू होगा, वेन्यू कहते हैं जगह, स्थान, जिसे जगह कहां पे हो रही है, ऑडिटोरियम में हो रही है, तो वो उसके बारे में मेंशन हो गया. और टॉपिक क्या है नोटिस का, टॉपिक वो आप बताओगे. ठीक है, और थीम क्या है, चीफ गेस्ट की कौन कौन नोटिस, तो ये अकॉर्डिंग टू चीफ गेस्ट, मतलब कोई जैसे आपका इंडिपेंडेंस डे है या साइंस एग्जीबिशन है, तो चीफ गेस्ट कौन होंगे वहां पर मेंशन करना पड़ेगा. ठीक है, तो ये हो गए आपके. इसी प्रकार से टाइमिंग क्या होगी है ना, तो ये आपको देखना पड़ेगा, ये बॉडी ऑफ द लेटर नोटिस में आपको लिखना पड़ेगा टाइमिंग वगैरह. ओके स्टूडेंट्स, तो नाउ प्लीज नोट इट डाउन एंड आई विल राइट द नोटिस. तो ये ओके, आई विल राइट एन एग्जांपल ऑफ द नोटिस. क्यों नोटिस से नहीं करूं, चलो इसमें आएगा. ओके, फर्स्टली यू नोट इट डाउन, तो देन आई विल राइट नोटिस है ना. इसी में आई थिंक यू हैव नोट इट डाउन. नाउ आई विल राइट, हाँ आई विल राइट द क्वेश्चन. So you have written tonight. Now I will write the notice. अब मैं एग्जांपल देके आपको बता रहा हूं कि नोटिस जो है वो मैं
दिखाता हूं वैसे ही आपको भी लिखना पड़ेगा। देखिए ये 2020 का क्वेश्चन पेपर है, उसके अकॉर्डिंग है। इसमें ये मेंशन है कि मैं आपको एक क्वेश्चन पढ़ के सुना देता हूं कि आर्ट्स क्लब ऑफ योर स्कूल इज गोइंग टू ऑर्गेनाइज और ड्रॉइंग एंड पेंटिंग कॉम्पिटिशन। तो आर्ट्स क्लब जो है तुम्हारे स्कूल का, वो एक ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन ऑर्गेनाइज कर रहा है। राइट नोटिस टू बी डिस्प्लेड ऑन द स्कूल नोटिस बोर्ड। तो आपको एक नोटिस लिखना है स्कूल नोटिस बोर्ड के लिए, इनवाइटिंग स्टूडेंट्स टू पार्टिसिपेट इन इट। तो इसने जो है स्टूडेंट को इनवाइट कर रखा है कि वो आए और जो है अपना जो एक उसमें ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करें। और फिर ये कि इसमें गिव ऑल द नेसेसरी डिटेल्स, जो भी नेसेसरी डिटेल्स हैं वो उसमें मेंशन करनी पड़ेगी आपको। यू आर ऋषभ एंड रिद्धिमा, तो आपका नाम ऋषभ है और रिद्धिमा है, सेक्रेटरी आर्ट्स क्लब, आप आर्ट्स क्लब की सेक्रेटरी है। यहाँ पे डेफिनेशन आपका क्या है, सेक्रेटरी आर्ट्स क्लब। तो सनराइज पब्लिक स्कूल गुरुग्राम हरियाणा। ओके स्टूडेंट, तो आई होप सो कि ये जो क्वेश्चन है आपके समझ में आ गया होगा और मैं अब यहां पर इस पे नोटिस लिखूंगा। जैसे सनराइज पब्लिक स्कूल है, आपके क्वेश्चन में लिखा है गुरुग्राम हरियाणा, तो पहले आप सनराइज सनराइज पब्लिक स्कूल सनराइज पब्लिक स्कूल गुरुग्राम गुरुग्राम फिर हरियाणा हरियाणा। ओके स्टूडेंट, तो आपने देखा कि सेंटर में आपके स्कूल का नाम आना चाहिए और जो भी आपको क्वेश्चन पेपर में दिया होगा ये एक्चुअली, ठीक है ना, वही स्कूल का नाम लिखेंगे आप जो आपके क्वेश्चन पेपर में है, ठीक है। ओके नाउ, फिर इसके बाद क्या आएगा, नोटिस। आपको मालूम है कि आफ्टर गिविंग वन नाइन के यहां पर आएगा नोटिस। फिर इसके बाद ये सब कैपिटल लेटर में होगा, यू हैव टू राइट इट इन द कैपिटल लेटर्स। फिर क्या है, फिर आप लिखेंगे जैसे कि मैं आज लिख रहा हूं यहां पे एक लाइन छोड़ के, एक लाइन का गैप होगा, इसमें एक लाइन का गैप, 13th अगस्त 2020। ओके, तो स्टूडेंट्स ये भी एक लाइन गैप होगा। और फिर यहां पर क्या आएगा, देन आएगा ड्रॉइंग एंड पेंटिंग कॉम्पिटिशन। जैसे कि सबसे हेडिंग था ड्रॉइंग एंड पेंटिंग कॉम्पिटिशन, यहां पर लिखेंगे आप ड्रॉइंग एंड पेंटिंग कॉम्पिटिशन, पेंटिंग पेंटिंग कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिशन कॉम्पिटिशन, ठीक हो गया। तो नाउ द नेक्स्ट, देन यू हैव टू राइट द नोटिस। दिस इज टू इन्फॉर्म ऑल द स्टूडेंट्स दैट द आर्ट्स क्लब ऑफ द स्कूल, यहां से मैंने लाइन छोड़ के, दिस इज टू इन्फॉर्म ऑल द स्टूडेंट्स, दिस इज टू इन्फॉर्म ऑल द स्टूडेंट्स, द स्टूडेंट्स दैट the arts club of the school, the arts club of the school is organizing a drawing and painting competition. School is organizing or drawing and painting competition, or drawing and
पेंटिंग कॉम्पिटिशन, पेंटिंग कॉम्पिटिशन ड्रॉइंग एंड पेंटिंग कॉम्पिटिशन ऑन 15 अगस्त 15 अगस्त इन द स्कूल ऑडिटोरियम, इन द स्कूल ऑडिटोरियम, ऑडिटोरियम स्कूल ऑडिटोरियम द कॉम्पिटिशन विल बी हेल्ड, द कॉम्पिटिशन The competition will be held during the last two periods. During the last two periods. During the last two periods, the topic of the for the competition is. The topic of the competition is 75 years of independence. 75 years of independence. Independence. Interested student can give their names. Interested students can give their names. To their respective class teachers, respective class teachers, for more details, contact the undersigned. For more details. Contact the undersigned. The undersigned. Ridhima, Secretary Arts Club. Ridhima, Secretary Arts Club. तो ये undersigned means जो नीचे जो sign कर रहा है, जिसका नाम लिखा है, Pridima. Okay, Secretary of the Arts Club means ये designation है. Okay, तो क्या? तो जैसे कि मैंने बताया था, क्या होना है, कब होना है, topic क्या है, और फिर last में designation और जो भी इश्यू कर रहा है उसे नोटिस को उसका नाम, तो ये सब आएगा. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग एंड लिसनिंग दिस वीडियो एंड आई होप सो कि यू हैव ऑल गॉट इट एंड यू विल डू द बेस्ट इन योर यूनिट टेस्ट. विश यू बेस्ट लक फॉर द इंडिपेंडेंस डे एज वेल एज फॉर योर यूनिट टेस्ट.